Okay. Hi and welcome back to my channel Pain Free. अब तक आप लोगों ने टाइटल पढ़ लिया होगा कि मैं किस टॉपिक के बारे में बात करने वाली हूँ. सो यस, फिक्स योर बैक विद दिस सिंपल स्लीपिंग पोजीशन. सो मैं आपको ये बता दूँ कि जो भी ऑलमोस्ट मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन बैक पेन से सफ़र कर रहा होगा. सो हर किसी का सोने का तरीका, सोने का पैटर्न अलग होता है when compared to each individual. किसी को राइट में सोने से बेटर होता है, किसी को लेफ़्ट में सोने से फील बेटर होता है, और कोई लोग तो प्रोन पे भी सोते हैं. हर एक का पैटर्न अलग होता है. सो मैं आज आपको ये बताने वाली हूँ कि ऐसे कौन से स्लीपिंग पैटर्न्स है जहाँ पे आप सो के आप अपना बैक फिक्स कर सकते हो. सो जिसका पेन माइल्ड है, डेफिनेटली गो ट्राई दिस and very fast you will see relief of back pain. Definitely try with these patterns. So myself, drsheebakouser, a practicing physiotherapist. So today I'm going to explain how to fix your back by using these simple sleeping patterns. डोंट स्किप द वीडियो एंड पूरा वीडियो ध्यान से देखो ताकि कोई भी पॉइंट मिस ना हो. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और साथ ही बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरे अगले जो भी वीडियोस हैं उसकी अपडेट सबसे पहले आपको मिले. सो टिल देन वॉच द होल वीडियो. सो बिफोर स्टार्टिंग लेट मी टेल यू, अगर आपको बैक पेन है तो कोई भी पोस्चर आप यूज़ कर ले, इधर साइड लाइंग और फिर विथ पिलो सपोर्ट, कोई भी पोस्चर आप यूज़ करें, और विदाउट पिलो आप सो रहे हो, तो कोई भी पोस्चर, कोई भी डॉक्टर ये एडवाइस नहीं करता है कि आप बहुत देर तक उस पोस्चर में लेटे रहें. तो आपको इंटरमिटेंटली हर पोस्चर को चेंज करना बहुत ज़रूरी है. सो यू कैन नॉट स्लीप फॉर अ लॉन्गर टाइम ऑन सुपाइन पोजीशन, यू कैन नॉट स्लीप फॉर अ लॉन्गर टाइम ऑन द राइट साइड और द लेफ्ट साइड पोजीशन. आपको हर पोजीशन को, हर स्लीपिंग पैटर्न्स को चेंज करना ही है. दैट इज़ मैंडेटरी. तो मैं आपको जो अभी पोजीशंस बताऊंगी डिपेंड ऑन दैट. सो आपको जो भी कंफर्टेबल है, यूज़ दोज पोजीशंस, बट डू रिमेंबर यू आर सपोज टू चेंज द पोजीशन इंटरमिटेंटली. अगर आप चेंज करोगे तो बैक पे प्रेशर नहीं पड़ेगा, तब जाके आपको थोड़ा आराम मिलेगा और बैक पेन से छुटकारा भी मिलेगा. So the first sleeping pattern, sleep on your back with a pillow under the knee. So यहाँ पे आप इस पोजीशन में देख सकते हो, आप supine position and you can sleep on the back flat. ओके, तो जब आप क्या करोगे, बस नी पे एक या दो पिल्लो आपके कंफर्ट लेवल के हिसाब से यूज़ कर सकते हो. सो बस इतना पिल्लो रखना कि बस आपका नी थोड़ा सा बेंड होना चाहिए, दैट्स इट. अगर इससे डेफिनेटली आपका बैक पेन अगर ट्रिगर हो रहा है सीधा सोने की वजह से, तो इससे डेफिनेटली कम होगा. सो दिस इज़ द फर्स्ट स्लीपिंग पैटर्न वेयर यू कैन फिक्स योर बैक. Next sleeping pattern is sleep on your back with keeping the pillows under the leg. So here what are you supposed to do is, जब आप सुपाइन पोजीशन पर लेटे रहते हो तो आपके लेग बिटवीन द नी एंड हिप इतना एंगल आना चाहिए, 90 डिग्री एंगल आना चाहिए आपको. आप 2 पिलो रखो या 3, आपके पिलो साइज़ के हिसाब से, बट डू रिमेंबर कि यू हैव टू मेंटेन एटलीस्ट 90 डिग्री between the hip and the knee. So this is one method where you can fix your back. So the next sleeping pattern is side lying with the pillow under the knee. So for example, अगर आपका राइट हिप ज़्यादा पेन कर रहा है तो आप आपके लेफ़्ट साइड पे सो सकते हो और आपके राइट हिप को ऊपर रख सकते हो. सो हमेशा याद रखिए, जो भी पेनफुल एरिया है, द लेफ्ट और द राइट, द पेनफुल पार्ट विल कम अबव एंड द अनअफेक्टेड पार्ट विल कम बिलो. तो यहाँ पे हम ऐसे रखेंगे और उसके बीच में, पैरों के बीच में यू विल कीप अ पिल्लो. इधर कीप 1 or 2 अकॉर्डिंग टू योर कंफर्ट जोन. So this will definitely reduce your back pain. So these are the 3 sleeping positions which can fix your back.
So try at your home and do let me know in the comment section that how did you feel. इससे आपको बेनिफिट मिला हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें.